नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के अपने इस YouTube चैनल जीवन जीने की कला में। आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं आज के इस वीडियो के माध्यम से सर्दियों का मौसम आ गया है, इसमें जुकाम तुरंत हो जाता है, खांसी तुरंत हो जाती है, तो इससे कैसे आप तुरंत राहत पाएंगे घर पर, इसी बारे में पूर्णतः इस वीडियो में जानते हैं। अगर अदरक को आप तुलसी के साथ मिक्स करके चाय बना लेते हैं और इसको पीते हैं तो ठंड और कफ दोनों से आपको राहत मिल जाएगी। यानी कि सर्दियों में इसका सेवन वैसे भी आप कर सकते हैं, आपके लिए काफ़ी अच्छी औषधि रहेगी ये। इसके अलावा 4 से 5 लहसुन की कलियों को छील करके थोड़े से घी में भून लीजिए, इसे गर्मा गर्म ही खाइए। आप चाहें तो इसको हल्का सा मसल करके भी सब्जी या सूप में डाल करके पी सकते हैं, खा सकते हैं, तो भी आपको इसके लाभ मिलेंगे। आपको पूरी सर्दी फ़ायदा रहेगा कि नज़ला होने का यानी कि जुकाम होने का चांस जो है वो बहुत कम रह जाएगा। गले की खराश और बलगम को अगर आप निकालना चाहते हैं तो इसके लिए काली मिर्च की चाय पीजिए। जी हाँ, चाय बनाने के लिए 1 कप में 2 टीस्पून ताज़ी पीसी हुई काली मिर्च के साथ 2 चम्मच शहद, फिर इसमें 5 मिनट के लिए ढक करके रखना होता है आपको, ताकि अच्छे से उबल करके मिक्स हो जाए, फिर इसका सेवन करना होता है। इससे गले की खराश और बलगम अगर होगा तो वो बाहर निकल जाता है और आपका गला क्लियर हो जाता है। इसके अलावा आप शहद, नींबू और अलसी के बीज तीनों को अच्छे से उबाल करके मिक्स कर लीजिए, तो यह एक प्राकृतिक एंटीबायोटिक बन जाता है जो कि कफ और सर्दी को ठीक करता है। तो सर्दियों के दिनों में इसका सेवन जरूर करना चाहिए। इनमें से कोई भी एक चीज़ का सेवन करते रहने से आपको पूरी सर्दियों में फ़ायदा मिलता है। पहले के ज़माने में आप देखते थे कि मेथी बांधी जाती थी या हल्दी बनाया जाता था, वो इसीलिए बनाया जाता था ताकि इसके सेवन से आपके शरीर में गर्मी बनी रहे। सर्दियों के दिनों में ये काफ़ी अच्छी औषधियाँ हैं। तो ये आज की वीडियो रही आप सभी के लिए, जो कि सर्दी जुकाम से आपको राहत दिलाने से रिलेटेड रही। ऐसी ही नॉलेजफुल वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें। साथ ही साथ वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट जरूर किया करें, क्योंकि आपका एक छोटा सा प्रयास लाइक, शेयर एंड कमेंट करने का बहुत सारे लोगों को लाभान्वित कर सकता है। सो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट जरूर किया करें। विदा लेते हैं इस एपिसोड से, जुड़ेंगे नए एपिसोड में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।